एक सेकंड। वाह देखो इन्होंने, देखो मैंने ब्लेजर ब्लेजर, ओ माय गॉड। ये है प्रीटी मच एक यार्ड है, आपको दिखाता हूँ दूर बाहर से। मैं तो खाना मैं नहीं खाऊंगा, अभी नहीं खाऊंगा, नहीं देना, आगे से देखेंगे। फिर भी साइड से कोई अच्छा लगता नहीं है। एक क्रूज है, एक क्रूज। ओ माय, के पीछे पीछे से, हाँ बैक साइड है ये तो, कुछ नहीं है यहाँ पर। हाँ ये आगे वाले साइड लग रहा है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड। अगर मुझे इनका नाम याद होता ना मेरे से, मैं इनको कहता सब्सक्राइब करो यार, इनको सब्सक्राइब करो, बहुत अच्छे बच्चे हैं ये, इनको बहुत कुछ करने आता है। अगर मैं बनाता ना और मुझे पैसे मिलते ना इतने सब्सक्राइबर भी बढ़ जाते मेरे, बढ़ जाते ना। क्रू मेंबर्स ओनली, ओ वाह मैं क्रू मेंबर हूँ। ये क्या है? ओह कूल कूल, कितनी बढ़िया यार। एक वीडियो में मैं इसको पूरा ही नहीं कर पाऊँगा, मैं पूरा ही नहीं कर पाऊँगा। देखो मेरा लैग हो रहा है, इतना बड़ा है। हम अंदर आज इस एपिसोड, इस वीडियो में हम अंदर से चेक, बाहर से चेक आउट करके अगले एपिसोड में, अगली बारी हम इसको बाहर अंदर से चेक कर लेंगे। तो फ्रंट से तो आप लोगों ने देख लिया, ये फ्रंट है, ये फ्रंट है, ये देखें फ्रंट मेरी क्रूज। तो ये मेरी हो गई है। ओह माय गॉड, सेरेनिटी ब्रीज, कितने यानी कि 19 पाउंड होता है यार ऐसे में, मुझे अच्छा नहीं लगता है। अच्छा नहीं लग रहा यार। रैंसम लगाते हैं लैंटर्न, फिर यार अच्छा नहीं लगता ना। कहाँ भी क्या है कि हम ओ यार छोड़ो टूर चेक करते हैं बाहर से। चलो उधर, ये हेलीकॉप्टर पैड है, ये हेलीकॉप्टर को एच लिखा है मेरे नाम से, ऊपर चलते हैं। ओ लीवर, ओ अंदर नहीं आना, हमें बाहर आना है। चलो अच्छा फिर रोड नहीं पड़ेगा, हमें अंदर चले जाएंगे इस हिसाब से। फिर सिटिंग एरिया यार, क्या यार को बनाने नहीं आता, मैं इससे ज़्यादा अच्छा नहीं बना सकता। लो बंद किया हो भाई साहब ने, जो भी था इनका नाम। ये कितना लैग कर रहा है मेरा। अगर आपको भी इस तरह के ये मैप्स चाहिए तो डाउनलोड माइन ऐप्स, उसके अंदर बहुत सारे सर्वाइवल पीवीपी, अगर आपको पीवीपी का नहीं पता तो उसके अंदर लड़ाई पीवीपी। सीटिंग एरिया ज़्यादातर तो सीटिंग एरिया नजर आ रहा है, मुझे पूल का I love pools, especially on land, स्पेशली अंडरग्राउंड। वो कुछ पूल ना जो उनसे फुलाने वाले होते हैं ना, वो हमारे लैंड पे होते हैं। अंडरग्राउंड वाले भी हमारे पास भी है, हमारे घर में नहीं। ओह यहाँ में ये क्या है? ये पता नहीं क्या कहते हैं। मेरा फेवरेट है वो स्टोन, क्यों है इतना गंदा लग रहा है।
ऊपर चलते हैं यार, ऊपर भी सीटिंग एरिया ही है बस। वहाँ यार मुझे वो लग रहा है, वो जहाँ पर पायलट एरिया, पायलट या पायलट, हाँ पायलट। स्लाइड है ये ना, ये स्लाइड है, स्लाइड लेते हैं। स्लाइड शुरू कहाँ, यहाँ से होती है। ब्लू स्लाइड माय फेवरेट कलर, लेकिन रेड वाली ज़्यादा अच्छी लग रही है। ओह देखते हैं गाइस। हाय मम्मा पापा, अगर आप लोग ऐसा, हेलो मम्मा पापा, क्या हाल है? देखो मम्मा मैं स्लाइड ले रहा हूँ। ओह माय गॉड मम्मा मैं स्लाइड ले रहा हूँ, कितनी अच्छी स्लाइड है। बस स्लाइड लेते हैं फिर बस ख़त्म करते हैं यार वीडियो, बड़ी लंबी हो जाएगी मेरे ख्याल से, 4 मिनट या 5 मिनट की होने लगी है। डार्कनेस डार्कनेस डार्कनेस, चलो यार कितनी लंबी फ्लाइट है, जो कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। हम कहीं जा रहे हैं गाइस। कितनी बकवास फ्लाइट थी मेरी, स्लाइड थी बकवास। चल मैं आज के लिए इतना ही, आपको मिलते हैं अगले माने, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। लाइक, एक चीज़ भूल गया मैं बताना आप लोगों को, प्लीज़ लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आपको मिलते हैं अगली बार। अल्लाह हाफिज़, बाय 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 बाय। यार गई नहीं अभी तक, अच्छा हाँ अगली वीडियो मैंने देख लेना प्लीज़, अगली वीडियो और वीडियोस देखें और अच्छी अच्छी वीडियोस होंगी, देखें और मेरी पुरानी वीडियोस भी देखें अगर दिल करते हो, और व्यूज़ चाहिए मुझे, और सब्सक्राइबर्स भी चाहिए। अभी 23 हो गए मेरे ख्याल से सब्सक्राइबर्स। थैंक यू फॉर 23 सब्सक्राइबर्स एंड ऑल्सो सब्सक्राइब टू माई फ्रेंड चैनल। अभी उसके पास कोई क्या नाम है वीडियोज़ नहीं आई, पता नहीं क्यों नहीं आई, बस मैं डिस्क्रिप्शन में उनकी वो डाल दूँगा। तो आपको मिलते हैं अगली बारी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय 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 बाय।